आखिर हमें छींक क्यों आती है, कभी जानने का प्रयास किया है? क्योंकि छींक हमें लगता है एकदम मामूली सी बात, पर असल में हो सकता है बहुत ही खतरनाक। छींक रोकने से हमारे शरीर के अंदर एक जबरदस्त दबाव बनता है, जिससे हमारे कान का, नाक का पर्दे फट सकते हैं, तक कि ब्रेन हेमरेज जैसे प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो सकते हैं। फेफड़ों की नसें टूटने का खतरा बना रहता है। छींक हमारे शरीर का एक नेचुरल डिफेंस सिस्टम होता है, जो कि बाहरी एनवायरनमेंट से आने वाले डस्ट को, धूल को, बैक्टीरिया को, वायरस को तुरंत बाहर कर देता है और हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।